हेलो गाइस, वेलकम टू आवर चैनल हेल्दी ह्यूमन। आज हम बात करेंगे ड्राई कफ एंड वेट कफ के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग को जानना है कि ड्राई कफ एंड वेट कफ का बीच का डिफरेंस क्या है। ड्राई कफ जो है उसमें क्या है, कफ के साथ कोई बेलगम या फिर एक्सपेक्टोरेंट नहीं आता है, तो इसलिए हम इसको नॉन प्रोडक्टिव कफ भी बोल सकते हैं। तो इसको ट्रीट करने के लिए हम लोग को डेक्सोमेथासोन कंटेनिंग कोई भी कफ सिरप को लेना चाहिए। अगर ड्राई कफ के साथ आपका रनिंग नोज या फिर नाक बहने का प्रॉब्लम्स आ रहा है तो आपको डेक्सोमेथासोन, क्लोरफेनारामाइन एंड फिनाइलेफ्रिन का कॉम्बिनेशन वाला कोई भी कफ सिरप का सेवन करना चाहिए। तभी हम जानेंगे कि ड्राई कफ का ट्रीटमेंट के लिए कौन कौन सा कफ सिरप्स अवेलेबल है एंड उसका कॉम्पोजिशन क्या है। तो फर्स्ट आता है जेरोडेक्स। जेरोडेक्स जो है ओ एंड बेनाड्राइल डियर दो कफ सिरप्स आता है जो कि सिर्फ ड्राई कफ एंड रनिंग नोज का ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है। आपका अगर ड्राई कफ उसके साथ रनिंग नोज एंड नोज ब्लॉकेज का प्रॉब्लम्स आ रहा है तो आपको टस्क्यू डीएक्स एक कफ सिरप आता है उसका सेवन करना चाहिए, क्योंकि उसमें डेक्सोमेथासोन रहता है एज वेल एज उसके साथ क्लोरफेनारामाइन एंड फिनाइलेफ्रिन भी रहता है। डेक्सोमेथासोन जो कि आपको ड्राई कफ को रिलीफ होने में मदद करता है। क्लोरफेनारामाइन जो है वो आपका जो नाक बहने का जो प्रॉब्लम है या फिर रनिंग नोज का जो प्रॉब्लम है उससे रिलीफ मिलने में हेल्प करता है। और तीसरा जो है फिनाइलेफ्रिन, वो आपका नेजल कंजेशन या फिर नोज ब्लॉकेज का प्रॉब्लम से राहत मिलने में मदद करता है। तो ड्राई कफ के ट्रीटमेंट के लिए जो भी ड्रग्स है, ये सब ड्रग क्या करते हैं, हम लोग का जो ब्रेन में जो सेंट्रल कफ सेंटर है उसको सप्रेस होने में मदद करता है। इसके वजह से आपको कफ से रिलीफ मिलेगा। तो ये सब जो ड्रग्स है, इस ड्रग्स का साइड इफेक्ट्स कुछ कुछ रहता है। लाइक ड्राई कफ का ट्रीटमेंट के लिए आप जो भी कफ सिरप का इंटेक करते हो तो इससे क्या होता है, आपका नींद इंड्यूस्ड होता है। तो इसलिए ये सब जो कंपोजिशन है इसके साथ साथ कभी कभी कैफीन भी मिलाया जाता है। अभी हम बात करेंगे अबाउट वेट कफ। वेट कफ क्या है? वेट कफ है आपका कफ के साथ साथ बेलगम या फिर एक्सपेक्टोरेंट भी कफ के साथ आएगा। तो वेट कफ के इसलिए हम लोग प्रोडक्टिव कफ भी बोल सकते हैं। तो वेट कफ का ट्रीटमेंट के लिए सोडियम पोटेशियम सिट्रेट का सॉल्ट रहना चाहिए। उसके साथ साथ आपका गुआनफेसिन, अमोनियम क्लोराइड, ब्रोमोहेक्सिन एंड एम्ब्रोक्सिल रहना चाहिए, जो कि एज अ म्यूकोलाइटिक एजेंट एंड एज अ एक्सपेक्टोरेंट काम करता है। तो ये सब चीज क्या करता है, हम लोगों का वो जो म्यूकस है उसको लिक्विफाई होने में मदद करता है एंड उसको इजीली एक्सपेल आउट होने में भी मदद करता है। और दूसरा चीज क्या रहना चाहिए, कोई भी ब्रोंकोडायलेटर रहना चाहिए, लाइक सल्बुटामॉल, लिवोसल्बुटामॉल या फिर टर्बुटालाइन का कोई भी ब्रोंकोडायलेटर रहना चाहिए। इसमें क्या होता है, ब्रीदिंग इजियर हो जाता है, आपको ब्रीद लेने में इजी फील होता है। अभी हम जानेंगे कि कौन कौन सा कफ सिरप है जो कि वेट कफ को रिलीफ होने में मदद करता है। तो फर्स्ट आता है एस्कोरिल एलएस। अभी हम जानेंगे कि इसका कॉम्पोजिशन क्या क्या है और ये कैसे काम करता है। तो इसका कॉम्पोजिशन है लिवोसल्बुटामॉल, जो कि ब्रोंकोडायलेटर है, जो आपका ब्रीदिंग को इजियर होने में मदद करता है। दूसरा क्या रहता है इसमें रहता है एम्ब्रोक्सिल एंड गुआनफेसिन, जो कि म्यूकोलाइटिक एजेंट एज वेल एज एक्सपेक्टोरेंट एजेंट काम करता है एंड आपका जो म्यूकस है उसको लिक्विफाई होने में एंड एक्सपेल आउट होने में मदद करता है। दूसरा है एस्थालिन एएक्स। इसका कॉम्पोजिशन सेम है एस्कोरिल के जैसे, लिवोसल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सिल एंड गुआनफेसिन, काम एक जैसा ही है। आपका ब्रीदिंग इजियर होने में मदद करता है एज वेल एज उसको कफ को एक्सपेल आउट होने में भी मदद करता है। तीसरा जो मेडिसिन या फिर तीसरा जो सिरप्स है वो है टस्क्यू एक्स। ध्यान रखना चाहिए टस्क्यू डीएक्स जो है वो ओनली फॉर ड्राई कफ, डी स्टैंड्स फॉर ड्राई कफ। ड्राई कफ का ट्रीटमेंट के लिए टस्क्यू डीएक्स यूज होता है, वायरस टस्क्यू एक्स जो है ये वेट कफ का ट्रीटमेंट के लिए यूज होता है। तो भी हम जानेंगे कि टस्क्यू एक्स जो है उसका कॉम्पोजिशन क्या क्या है। टस्क्यू एक्स का कॉम्पोजिशन है एम्ब्रोक्सिल, टर्बुटालाइन एंड गुआनफेसिन। यहाँ पे टर्बुटालाइन जो है वो एज अ ब्रोंकोडायलेटर एक्ट करता है और आपका ब्रीदिंग इजियर होने में मदद करता है। दूसरा जो एम्ब्रोक्सिल एंड गुआनफेसिन जो है वो म्यूकोलाइटिक एजेंट एंड एक्सपेक्टोरेंट काम करता है और वो आपका कफ को एक्सपेल आउट होने में मदद करता है।
तो वेट कफ के लिए जो कफ सिरप्स मार्केट में अवेलेबल है, ये लेने के बाद आपको थोड़ा बहुत पल्पिटेशंस या फिर हार्ट रेट में चेंजेस देखने को मिलेगा। तो घबराने वाला कोई बात नहीं है इसमें, क्योंकि ये सब कफ सिरप्स जो है वो ब्रोंकोडायलेटर कंटेंट करता है। इसके वजह से आपको थोड़ा बहुत इस टाइप का प्रॉब्लम्स देखने को मिलेगा। तो आप लोग अगर रेस्ट लेंगे तो ये प्रॉब्लम से 10 से 15 मिनट के अंदर आपको रिलीफ मिल जाएगा। तो गाइस, आज का टॉपिक ड्राई कफ एंड वेट कफ इतना ही। तो आप लोग ये ट्रीटमेंट फॉलो कीजिए और ध्यान रखना चाहिए कि ड्राई कफ एंड वेट कफ का डिफरेंसेस क्या है और किस टाइम का आप कौन सा मेडिसिन लेना है। तो थैंक यू गाइस। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना।